70,000 का स्टे फ्री में कैसे? अभी कुछ दिनों पहले मैं जमाई गया था और वहाँ 2 नाइट स्टे किया जिसका कॉस्ट अराउंड 70,000 था, वो भी फ्री में। कैसे? बताता हूँ। हाय, मेरा नाम है आसिफ और मैं जोधपुर का फेमस क्रिएटर को जानने वाला एक क्रिएटर हूँ। तो सीन कुछ ऐसा था कि मैंने इस ब्यूटीफुल लग्जरी प्रॉपर्टी से कोलैब किया और फ्री स्टे ले लिया, और सिर्फ स्टे ही नहीं, फूड भी फ्री। अब आने जाने का क्या, तो भाई ट्रैवल रीइंबर्समेंट भी मिल गया। तो कुल मिला के एकदम मस्त 2 नाइट लग्जरी स्टे फ्री में एंजॉय करके आ गया। अगर आपके पास कोई भी सवाल है क्रिएटर जर्नी के बारे में, कोलैब्स के बारे में या कुछ भी, तो कमेंट करके जरूर पूछना, मैं हर एक क्वेश्चन का जवाब दूंगा। और हाँ, ये रील उसको शेयर कर दो जो बोलता है कि रील्स बनाने से कुछ नहीं होता।